रात के 1 बज रहा है, सो के उठा था। ये देखो पंखा चला रखा है इसने, और रास्ता अजीब अजीब आवाज़ आ रही है बाहर से। ये सो रहा है, देखो रात के 1 बज रहा है, रात के अजीब अजीब आवाज़ आ रही है। चलो बाहर जाकर देखते हैं क्या हुआ है। दरवाजा खोलना, खोलते चलते हैं बाहर, देखते हैं यार बहुत ऐसी मुझे आवाज आ रही थी, कोई दिख ही नहीं रहा यार, अंधेरा है, कोई दिख ही नहीं रहा यार, कोई भी नहीं दिख रहा। थोड़ा रुको देख लो। गाइस रात के 1 बज रहे हैं, मैं ये करके आ रहा हूँ। ये देखो दरवाजा बंद कर रहा हूँ। बहुत तगड़ी आवाज़ आ रही है, आ रही थी पर मैं आई नहीं थी। ये बंदा पंखा पंखा चालू कर रखा है बंदा ने। क्या है बंदा, पंखा चालू कर रखा है, गर्मी लग रही है इसको, दरवाजा बंद कर दिया। चलो सारे के टाइम में उठना है आज, आपको ये दिखाने के लिए उठाया था, कर रहा था वीडियो स्टार, कोई बाहर दिखाई नहीं। मैंने सोचा चोर हो रहा है, चोर आया नहीं था। चलो वीडियो में करते हैं, बाय।